तो हेलो मेरे प्यारे भाई लोग, कैसे हो आप सब लोग। आशा करूंगा बहुत ज्यादा अच्छे होंगे। तो आज ही हमने मोबाइल रिपेयरिंग का डे 22 फॉर व्लॉगिंग वीडियो। तो सुबह की साफ सफाई करके हम लोग बैठ जाते हैं काम पर, जो कि एक कस्टमर Y93 मोबाइल लेकर आया है, जिसका की प्रॉब्लम यह है कि ये चार्ज नहीं ले रहा था। तो हमने एक बार इसको चार्जिंग पे लगाकर देखा, जो कि कुछ भी एम्पियर नहीं ले रहा है। तो चलिए इसको रिपेयर करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग सीसी बोर्ड को बाहर निकाल लेते हैं। तो कभी कभार पिन निकालते टाइम माइक भी खराब हो जाता है। तो अगर आप लोग के साथ ऐसा होता है तो आप लोग माइक के ऊपर पतरा वगैरह रख सकते हो, जिससे कि हीट वगैरह ना लगे। तो हमने इस पिन को बहुत ही आसानी से निकाल लिया है। तो सीसी बोर्ड को थोड़ा क्लीन करके हम लोग नया पिन को लगा देते हैं। तो पिन लगाकर हम लोग चार्जिंग को एक बार चेक कर लेंगे, जो कि बहुत अच्छी तरीके से चार्जिंग ले रहा है। तो अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद है तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हो।